Good morning, dear students. In this video, we are going to discuss keywords and question answer of chapter 6, physical and chemical changes of standard 7th of science. First keyword is physical change. A change in which substance undergo a change in its physical properties. जब किसी substance की physical properties change होती हैं, उसका shape, size, color, that change is called physical change. Next is chemical change. A change in which one or more new substances are formed is called a chemical change. Chemical reaction. A chemical change is also known as the chemical reaction. Galvanization. The process of depositing a layer of zinc on iron is called galvanization. To prevent the rusting, mostly we deposit a layer of zinc over iron. This process is called galvanization. Crystallization is large crystal of pure substances can be formed from their solution. This process is called crystallization. For getting the pure crystal of any substance. Crystals are pure solid substance having geometrical shape. And rusting, the formation of rust on the surface of iron is called rusting of iron. What is rust? When an iron object is exposed to air and moisture, means humid air, it gets covered with rust. Brownish powder ki ek layer aa jati hai, that is called rust. Reversible change, the change which can be reversed by reversing the condition, that is called reversely. Reversible changes or physical changes zyadatar reversible hote hain. Irreversible, a change which cannot be reversed even by changing the condition, that is called irreversible. Chemical changes mostly are irreversible. First, very short question is a physical change reversible or irreversible? Physical changes are reversible. What kind of change is the germination of seed? It is a chemical change. What change does take place during digestion of food? Chemical change. Metal which deposit on the surface of iron to prevent the rusting, that is zinc. Give an example illustrating the use of crystallization industry, that is sugar from concentrated sugarcane juice. Short question answer. First है, classify करना है. Photosynthesis क्या है? Chemical change. Dissolving sugar in water, physical change. Burning of coal, chemical change. Melting of wax, physical change. And beating aluminium to make aluminium foil is a physical change. Digestion of food is a chemical change. Question number 2 is, why when baking soda is mixed with lemon juice, bubbles are formed in the evolution of gas? What type of change? कौन सा ये चेंज होगा जब हम बेकिंग सोडा में लेमन जूस डालते हैं? तो ये चेंज है, दैट इज अ केमिकल चेंज. बबल्स आर फॉर्म ड्यू टू द एवोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, गैस प्रोड्यूस होती है तब. सो इट इज अ केमिकल चेंज बिकॉज इसमें क्या बन रहा है? न्यू सब्सटेंस बन रहा है, लेमन जूस प्लस बेकिंग सोडा, कार्बन डाइऑक्साइड एंड अदर सब्सटेंस बनती है. कैंडल बर्न हो रही है तो फिजिकल चेंज है या फिर ये केमिकल चेंज है? और इसकी हमें एक और एग्जाम्पल बतानी है. मेल्टिंग ऑफ जो वैक्स है, जब वैक्स मेल्ट हो रही है कैंडल की, दैट इज अ फिजिकल चेंज. एंड जब वो बर्न हो रही है, ठीक है, ब्लो की हुई हमने कैंडल, तो वैक्स बर्न हो रही है, दैट इज अ केमिकल चेंज. सो फिजिकल एंड केमिकल चेंज अकर साइमल्टेनियसली इन केस ऑफ द बर्निंग ऑफ कैंडल. सिमिलर एग्जाम्पल इज दैट ईटिंग ऑफ फूड. फिजिकल चेंज कैसे होगा? ब्रेकिंग डाउन ऑफ लार्जर फूड पार्टिकल इंटू स्मॉलर. जब लार्जर पार्टिकल स्मॉल में ब्रेक हो रही है, दैट इज अ फिजिकल चेंज. जब डाइजेशन हो रहा फूड का, दैट इज अ केमिकल चेंज. हाउ वुड यू शो दैट सेटिंग ऑफ कर्ड इज अ केमिकल चेंज? सेटिंग ऑफ कर्ड केमिकल कैसे है? बिकॉज द व्हेन वंस द कर्ड इज फॉर्म्ड, मिल्क कैन नॉट बी रीऑब्टेन्ड. हम उसे रीऑब्टेन नहीं कर सकते, न्यू सब्सटेंस बन गया, सो इट इज अ केमिकल चेंज. एक्सप्लेन बाई बर्निंग ऑफ फूड एंड कटिंग ऑफ फूड इन टू स्मॉल पीसेज आर कंसिडर टू डिफरेंट टाइप ऑफ चेंज. जब क्या है, वुड बर्न हो रही है तो इट चेंजेस इन टू न्यू सब्सटेंस, दैट इज कोल, सो इट इज अ केमिकल चेंज. बट वैन वी कट द वुड, ओनली शेप एंड साइज ऑफ द वुड इज चेंज, सो इट इज अ फिजिकल चेंज. हाउ पेंटिंग ऑफ आयरन गेट प्रिवेंट रस्टिंग? बिकॉज रस्टिंग इज एडेड बाई बोथ मॉइस्चर एंड एयर. वैन वी paint the iron gate, it prevents the contact from the air and moisture. So by doing this, we can prevent rusting. Long question answer. First है, why rusting of iron object is faster in coastal area? Coastal area में rusting ज़्यादा क्यों होती है as compared to the desert? Because rusting को क्या चाहिए? Air and moisture चाहिए. Coastal area में moisture ज़्यादा होता है,
और डेजर्ट में कम होता है, इसलिए इन द डेजर्ट एरिया अमाउंट ऑफ मॉइस्चर इज लोअर, तो रस्टिंग ऑफ आयरन ऑब्जेक्ट इज फास्टर देन द कोस्टल एरिया में क्या है, रस्टिंग ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू द डेजर्ट. हाउ क्रिस्टल ऑफ कॉपर सल्फेट आर प्रिपेयर्ड, कैसे प्रिपेयर करेंगे हम कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल. वी नीड टू टेक अ कप फुल ऑफ वाटर, देन एड फ्यू ड्रॉप्स ऑफ डल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, हीट द वाटर एंड देन एड कॉपर सल्फेट पाउडर स्लोली, मेक अ कंसनट्रेटेड सोल्यूशन, देन अलाउ इट टू कूल, डू नॉट डिस्टर्ब द सोल्यूशन, एंड आफ्टर द ओवरनाइट वी विल स्टिर द मदर लिक्विड एंड ड्राई क्रिस्टल क्या है हमें मिल जाएंगे. लॉन्ग क्वेश्चन है थर्ड आपका, फिजिकल एंड केमिकल चेंज में डिफरेंस बतानी है. फिजिकल चेंजेस चेंज ओनली फिजिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो रही है, स्टेट वॉल्यूम एंड कलर. एंड केमिकल में क्या होगी, कंपोजिशन चेंज हो जाएगी, केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएंगी. फिजिकल में कोई नो न्यू सब्सटेंस फॉर्म्ड एंड केमिकल में वन और मोर न्यू सब्सटेंसेस बनेंगे. थर्ड है ओरिजिनल फॉर्म है जो सब्सटेंस की, वो वही हम वापस रिटर्न कर सकते हैं, ले सकते हैं, रिवर्सिबल है. बट केमिकल में हम ओरिजिनल वापस नहीं ला सकते, जैसे कि हमने एक बार कर्ड बना लिया तो हम उसे दोबारा मिल्क में चेंज नहीं कर सकते. फिजिकल चेंज टेम्परेरी है तो इजीली रिवर्स कर सकते हैं, केमिकल चेंज क्या है परमानेंट है, हम इसे रिवर्स नहीं कर सकते. दिस इज ऑल अबाउट चैप्टर नंबर 6. थैंक यू.